एक झाट भर का आदमी ऐसा कर कैसे सकता है। भैंचोद। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ, बकचोदी मत कर लौड़े। तेरी गाड़ मरी है, गाड़ मरी, तेरी गाड़ मरी, तेरी गाड़ मरी, तेरी A few moments later. साले का खोपड़ी तोड़ साले। हैकर है भाई, हैकर है भाई साहब, इसको बोलते हैकिंग। अब बताओ, हैकिंग देख रहे हो बंदे की। अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया। देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे, देख। क्योंकि मैं बहुत दिनों से बहुत दिनों से खेल बंद करने के चक्कर में था। A few moments later.